खाने चलो बेटा जी बातें करने दादू खाने के लिए ले लो कुछ नहीं दूर से बना पड़ी क्या उठाया तूने कहाँ ले जानी ये भी ले जानी इसको वापस लाने और इसको वापस हाँ ऐसे ऊपर था वहाँ पे चलिए चलते हैं बैग खोल दो इसका इस कपड़े में यहाँ भी पापा बात जाओ पापा को बोलो तो सुनो है नहीं जाओ पापा को हाँ सामने